गर्मी शुरू हो चुकी है गर्मी में कॉटन के कलफ लगे कपड़े पहने हुए ग्रेसफुल लगते हैं लेकिन कॉटन के कपड़ों पर क्लफ लगाना या माया लगाना और फिर इन पर इस्त्री करना यकीनन एक मुश्किल मरहला है एक बहुत ही मेहनत तलब काम है लेकिन मैंने अपनी इस वीडियो में कॉटन के कपड़ों को कल्फ़ लगाना और माया लगे कपड़ों को इस्त्री करना बहुत आसान तरीके से बताया है उम्मीद है कि आपको मेरी आज की वीडियो पसंद भी आएगी और आपके लिए फ़ायदा मंद भी साबित होगी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए आपके काम की हो तो काइंडली मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें अगर पहली दफ़ा मेरे चैनल पर आए हैं तो बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें एक वीडियो को लाइक करें आपका दिया हुआ एक लाइक हमारी हौसला अफजाई करता है और हम मज़ीद नए आइडियाज़ के साथ काम करते हैं काइंडली वीडियो को स्किप करके ना देखें क्योंकि इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें बताई गई हैं जो कि आपके लिए भी फायदेमंद साबित होंगी अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फैमिलीज कुकिंग एंड किचन हैक्स आते हैं क्लफ बनाने के लिए तीन कप मैंने पानी के लिए देखी में चूल्हे पर रख दिया है पानी को गर्म करने के लिए चूल्हे पर रखते हैं अब इसका क्लफ तैयार करना है एक कप मैंने कप पानी नॉर्मल पानी लेना है जो भी अगर गर्मी है गर्म पानी गर्म है तो फिर पानी ठंडा ले लें चार टेबल स्पून मैंने क्लफ पाउडर इस पानी में ऐड किया है ये एक सूट बनाने का मैं क्लफ तैयार कर रही हूँ अब इस लफ़ पाउडर को अच्छी तरह से चम्मच की मदद से हल करना है ताकि इसके अंदर गुठलियाँ ना बने और ये स्मूथ पेस्ट बन जाए देगचीन में पानी गर्म हो गया है पानी बॉयल हो गया है अब इस बॉयल वाटर में ये जो क्लफ वाला लिक्विड मैंने तैयार किया है पेस्ट बनाया है इसको इसमें शामिल करें में और चम्मच मसलसल हिलाना चम्मच को नहीं रोकना वरना इसमें गुडियाँ बन जाएंगी तो फिर कपड़ों की ग्रेस नहीं बनती अब इसको जल्दी जल्दी से चम्मच से हिलाते रहना है इस क्लफ को इस वक्त तक पकाएं जब तक इसका रंग चेंज हो जाए देखिए ये बिल्कुल वाइट दूध की तरह नज़र आ रहा है तो इसका कलर चेंज हो जाएगा जब ये पक जाएगा अभी ये कच्चा है मुसलसल चम्मच छाते रहे हैं यहाँ तक कि इसका कलर चेंज हो जाए और ये गाढ़ा हो जाए जैसे पतला है ना गाढ़ा हो जाए फिर इसको बंद कर देना स्टोव को ये देखें पकने के बाद इसका कलर चेंज हो गया है अब इसे जल्दी से टेप वाटर के नीचे रखें और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लें ये देखें थोड़ा सा करना ज़्यादा नहीं इसको थोड़ा सा इसकी कंसिस्टेंसी है ना उसको पतला करना है जिस हिसाब से आपने रखना है जितना गाढ़ा उस हिसाब से इसको रखें ये देखें इसकी कंसिस्टेंसी देख लें आप किस तरह की है ये यहाँ पर भी चम्मच लाते रहना अब इसकी कंसिस्टेंसी देख रहे हैं कि किस तरह ये बिल्कुल स्मूथ है इसमें कोई गुठली नहीं बनी ना ही इसे छानने की ज़रूरत है बिल्कुल पेस्ट होता है ना उसको सब पेस्ट वैसे बना ये बहुत ज़बरदस्त ये तैयार हुआ है अगर कपड़ों पर कम आया लगाना है तो इसे पतला कर लें पानी के हिसाब से डालें अगर कड़क कपड़े बनाने हैं तो इसे गाढ़ा रखें अब जिन कपड़ों पर मैंने माया लगानी है उन कपड़ों को पहले तो मैंने अच्छी तरह वॉश कर लिया था वॉश करके इसमें से पानी में निकाल लेंगे इसको अच्छी तरह से कपड़ों को निचोड़ लेना है अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आए मेरा आइडिया पसंद आए तो काइंडली मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए एक लाइक ज़रूर करें आपका दिया हुआ लाइक हमारी हौसला अफजाई करता है और हम नए आइडियाज़ के साथ आते हैं अब इन कपड़ों को क्लफ़ देने से पहले इसे उल्टा करना है कमीज़ को भी उल्टा कर लें इस तरह ये जैसे मैं कर रही हूँ सीधी तरफ़ नहीं आ, माया देनी उल्टी तरफ़ देने की वजह ये कि कभी कोई किसी से कोई गुटली रह जाए कोई थिक सा मटेरियल माया में रह जाए तो वो उल्टी तरफ आए ताकि सीधी तरफ नज़र ना आए लेकिन मैंने जो माया तैयार की है वो बहुत ही स्मूथ बनी है उसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा आया अब ये जो कपड़े मैंने उल्टे किए हैं इनको अच्छी तरह से नचोड़ लें ताकि इसमें पानी ना रहे अगर इसमें भी पानी रहेगा और हमारी माया जिस हिसाब से हमने उसकी कंसिस्टेंसी रखी है वो भी पतली होगी तो ग्लफ़ का रिजल्ट इतना अच्छा नहीं आएगा अब इस माया को इस खाली टप के अंदर डाल दें एक अहम बात आपसे शेयर करनी थी कि ये सफ़ेद शलवार मैंने इसलिए दिखाई है अगर सफ़ेद कपड़ा हो तो थोड़ा सा मामूली सा नील इस माया में डाल दें अब इस माया को थोड़ा सा पतला करना है अपने हिसाब से जितना सूट है जितने कपड़े हैं उस हिसाब से इतनी मकदार रखें ताकि वो कम ना हो ज़्यादा हो जाए लेकिन कम ना पड़े इसमें थोड़ा सा पानी मैंने शामिल किया है इस माया के अंदर जो तैयार माया है अब इसे मैंने दोनों हाथों से टप को पकड़ के अच्छी तरह हिलाया देख सकते हैं आप इसमें कोई भी कुठली कोई भी सख्त चीज़ नजर नहीं आ रही बिल्कुल स्मूथ ये माया तैयार हुई है बहुत ज़बरदस्त इसका रिज़ल्ट आया था अब इसमें जो कपड़े हैं इसको डालने का भी तरीका है कमीज है जो तो ऊपर से कॉलर्स के पास जो सिलाई होती है ऊपर की कंधों की उधर से पकड़ना है कमीज़ को और ऐसे डिप करना है इस तरह ऐसे नीचे लाकर ऊपर ऐसे इसी तरह आपने भी करना है इस तरह डिप करना है ताकि इक्वली सारी कमीज़ में ये जो माया है ये सारी कमीज़ में एक जैसी लगे इस तरह डिप करें और जब आपको इतमान हो जाए कि ये अब इसमें कंसिस्टेंसीज की थोड़ी गाड़ी थी तो मैंने एक शलवार भी इसमें डालनी है तो थोड़ा सा मैंने इसको डाइल्यूट कर दिया पानी डालकर ताकि शलवार में ये माया कम ना हो जाए अब इस एक्स्ट्रा माया को लिक्विड को इसमें से निकालना है जो पानी आहिस्ता आहिस्ता ऊपर से ला कर नीचे की तरफ ऐसे निकाल दें इसमें से जितना भी पानी है माया है सब निकाल दें ताकि ये ज़ाया ना हो इसे अच्छी तरह नचोड़ लें इस तरह करने से ये सूट अच्छा प्रेस हो जाएगा कमीज़ को मैंने अच्छी तरह से नचोड़ लिया इसमें से माया सारी निकाल दिए पानी जो लिक्विड था अब मैंने शलवार को माया देना है शलवार को क्लफ़ देते वक्त एक बात का ख्याल रखें कि इसके ऊपर से शलवार के ऊपर जो नेफा होता है नेफे को हाथ से पकड़ लें इस तरह पकड़ना है इस पर माया ना लगे वरना यह फिर चुपती है इरिटेट करती है इसलिए इसे इस तरह लगा पकड़ के ऊपर से इस पर भी सारा क्लॉफ जो है इस पर लगा देना इसके अंदर अच्छी तरह से लगाना है कोई हिस्सा ड्राई ना रह जाए अब इन माया लगे कपड़ों को ग्लफ लगे कपड़ों को चाहे तो स्पिन कर लें या फिर चाहे तो ऐसे ही तार पर फैला दें मैंने कमीज को हैंगर में डालकर उसे तार पर फैला रखा है इस तरह करने से जो एक लाइन सी बन जाती तार के ऊपर फैलाने से कमीज के सेंटर में वो नहीं बनते बड़े ज़बरदस्त इससे कपड़े सूखते हैं कोई लाइन नहीं बनती आसानी रहती है इस्तरी करते हुए इस तरह मैंने इसे हैंगर के ज़रिए तार पर हैंगर को लटका दिया है कमीज को अब मैं नीचे से जो इसकी है, है चारों कोने नीचे जो होते हैं वो एक जैसे इक्वल कर रही हूँ ताकि जब ये सूख जाए तो ये टेढ़े मेढ़े ना हो इस तरह सब चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो बेहतरीन कलाफ लगेगा और कोई टेढ़ापन नहीं आएगा कॉलर के ऊपर से भी मैंने बटन लगा दिया अब आस्तीन के साथ भी मैंने ऐसे किया है इसको इक्वल करके इस बिल्कुल एक जैसे दोनों तरफ से मैंने ये इसे कर दिए आस्तीनों के भी ये देखें आस्तिन के को भी ऐसे किया अगर आप ये इन बातों का ख्याल रखेंगे तो बहुत ज़बरदस्त क्लफ़ लगेगा कोई टेढ़ापन नहीं आएगा कोई इसमें जैसे कपड़े ऊपर नीचे रेप से हो जाते हैं कोई नहीं होगा इस तरह बड़ा ज़बरदस्त रहेगा अब मैंने शलवार में भी जो एक्स्ट्रा क्लफ था लिक्विड सा था उसको निकाल कर हल्के हाथ से उसको शलवार को भी मैंने झटका ऐसे हल्का सा हाथ से झटक कर फिर मैंने इसको शलवार को इस तरह फैलाया तार के ऊपर मैंने सफेद शलवार पर भी क्लफ लगाया था इसको मैंने दूसरी तरह से फैलाया है दो मुख्तलिफ तरीकों से मैंने शलवारों को इसे तार पर फैलाया है गर्मियों की धूप बहुत तेज़ होती है इसलिए क्लफ लगा कर कपड़ों को धूप में रखने से पहले इस बात का ख्याल ज़रूर रखें कि इस तरह करने से अगर कलर वाले कपड़े होंगे तो वो उनका कलर ख़राब हो जाएगा इसलिए ये कपड़े सायादार जगह पर रखें सायददार जगह पर रखें गर्मी होती है गर्मी की शिद्दत होती है वो खुद ही सूख जाते हैं ज़रूरी नहीं है कि इन्हें धूप तेज़ धूप में ही रखा जाए इस तरह ये कपड़ों का कलर ख़राब नहीं होता अब ये कपड़े सूख गए हैं मैंने उन्हें तार से उतार लिया और तार के ले जाकर कर इसी स्टैंड पर रखा इसत्री स्टैंड पर रखने से पहले मैंने इन कपड़ों को सीधा कर लिया क्योंकि मैंने उल्टा कलफ लगाया था मैंने पहले ही बताया था शलवार को भी और कमीज़ को भी अब मैंने इन दोनों को सीधा कर लिया है कमीज को भी दिल को सीधा कर लिया है और शलवार को भी मैंने इसी तरह सीधा कर लिया है अब क्या करना है कि इस्री करने से पहले एक काम करना है ये जो कपड़े क्लफ वाले हैं इनको इसत्री करना है पहले तो सबसे पहले मैंने इसका ऊपर से बटन खोला है जो मैंने हैंगर में इसे लटका लटकाया था तो हैंगर को इसमें से मैंने निकाल देना है अब ये सूखने के बाद टेढ़े में हो जाते हैं सबसे पहले तो इनको खोलना है क्योंकि साथ चिपक जाते हैं तो सबसे पहले इक्वली सारे सूट को अच्छी तरह से खोलना मेरी हदायत को फॉलो करें ताकि आपका सूट अच्छा सा क्लफ लगे अच्छा सा स्त्री हो आप मेरा सूट का रिज़ल्ट देखना जब मैं लास्ट में रिज़ल्ट आपको दिखाऊंगी इसी तरह शलवार को भी बिल्कुल खोल देना इसके अंदर जो चिपक गया है ये सारे कपड़े इसको दोनों हाथों से अच्छी तरह खोल के इसको भी शलवार को भी सीधा मैंने कर दिया है इसको मैंने टेढ़ा किया था जब क्लफ लगाया था इसको खोल दें और सीधा कर दें बिल्कुल अब पारी आती है इन कपड़ों को प्रेस करने के लिए लेकिन रुक जाएं कपड़ों को प्रेस करने से पहले हमेशा पानी स्प्रे किया जाता है स्प्रे बोतल रखें तो बहुत ज़बरदस्त सर्द मिलता है इससे ये हाथों से हम जो पानी ऐसे छिड़कते हैं ना वो कहीं ज़्यादा कहीं कम कहीं किस तरह पड़ता है वो बिल्कुल भी ठीक प्रोसेस नहीं होता बिल्कुल ग़लत है वो तरीका ये तरीका बिल्कुल सही है स्प्रे बोतल रखें बहुत फ़ायदा होता है कपड़ों को इस्त्री करते हुए कपड़े बड़े ज़बरदस्त इस्त्री होते हैं और इसमें क्रीज जो बनती है बहुत ही बेहतरीन बनती है इसी तरह पूरे सूट को बहुत अच्छी तरह से इस्प्रे बोतल की मदद से पानी इसमें जो है वो उस पानी से स्प्रे अच्छी तरह कर लें इस तरह कर लें कि गीला गिला सा हो जाए अब भी इनको इस्त्री नहीं करनी इन कपड़ों पर जिस पर मैंने पानी का स्प्रे किया था इन कपड़ों को इस तरह तह कर दें अगर कहीं से आपको लग रहा है कि ड्राई है वहाँ पर भी दोबारा स्प्रे कर दें पानी का अब इस कमीज को भी स्प्रे कर लिया अच्छी तरह शलवार को भी पूरा इक्वली पूरे सूट को अच्छी तरह से स्प्रे करना है पानी का स्प्रे करना बहुत ज़रूरी है वरना ये क्लफ वाले कपड़े इतने अच्छी तरह इस्तरी इस नहीं होंगे ये देखिए मैं मैंने कर रही हूँ ना जहाँ जहाँ से मुझे ड्राई लगी थी शलवार भी और कमीज भी वहाँ पर मैंने उसको दोबारा इस्ते किया अब मेरी इन टिप्स को फॉलो करेंगे तो बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा अब क्या करना अभी भी कपड़े इस्तरी नहीं करने इसको किसी शॉपिंग बैग में इस तरह डाल कर थैले में प्लास्टिक के इस तरह रख दें इस तरह इसके अंदर डाल दें इस तरह कर इससे एक घंटे के लिए टाइम देना है एक घंटे के लिए इसको रख दें एक घंटे के बाद इन कपड़ों को इस लफाफे में से निकालें और इसी के लिए तैयार करें इस्त्री भी किस तरह करनी है वो मैंने सारा तरीका इसमें बताया गया है आप वैसा ही करेंगे तो बिल्कुल ज़बरदस्त तरीके से क्लफ़ वाला सूट इस्त्री होगा सबसे पहले इसका कफ़ होता है जो आस्तीन का और तेज़ स्त्री करनी है दबा के इसको क्योंकि ये कॉटन का सूट है कॉटन में तो हमेशा तेज़ गर्म इस्त्री होती है देखें कितनी ज़बरदस्त ये कफ में मैंने इस्त्री की है और कितना ज़बरदस्त ये कफ इस्त्री हो गया है वन बाय वन स्टेप बाय स्टेप मैं आपको एक एक चीज़ बताऊंगी कि किस तरह क्या कौन सी चीज़ पहले करनी है आप फॉलो करेंगे तो आपके ज़बरदस्त आपको भी रिजल्ट मिलेगा अब मैंने कफ को इस्त्री करके इसके बाद मैंने इस आस्तीन को इस्त्री करना है पहले आस्तीन में से हाथ की मदद से इसे चुन्नटे होंगे ना जो अगर तो उसको सेट कर लें अच्छी तरह सेट करके जिस तरह मैं इस्त्री कर रही हूँ इसी तरह आस्तीन पर भी इस्त्री करें और जहाँ पर पा पानी आपको कम लगे कि स्प्रे सही नहीं हुआ उधर दोबारा स्प्रे भी करते रहें पानी का स्प्रे अच्छा होगा तो ये बेहतरीन इसका रिज़ल्ट आएगा ये इस्तरी बेहतरीन होगी E de que. कितनी ज़बरदस्त ये इस्त्री हुई है मैंने आस्तीन पूरी इस्त्री करके ये आपको दिखाया है कितनी बेहतरीन इस्त्री हुई है इसी तरह स्टेप बाय स्टेप अगला मरहला है आप कॉलर कॉलर को भी अच्छी तरह से दबा के इस्त्री करना है कॉलर पर अगर अच्छी तरह इस्त्री ना हो वो फिर कपड़े की शो नहीं निकलती इस तरह दबा कर मैंने कॉलर को भी दोनों तरफ से इस्त्री किया है अंदर की तरफ से भी और फिर बाहर की तरफ से भी और अच्छी तरह सख्ती सख्त हाथ से इसको दबा कर करना है नरम हाथों से इस्त्री नहीं करनी क्लफ वाले कपड़े होते हैं हमेशा हार्ड उस पर इस्त्री होती है देखिए कितना ज़बरदस्त कॉलर इस्त्री हुआ है अब कॉलर के के बाद आता है टाइम इसका इसकी जो पट्टी होती है कॉलर बटन जहाँ लगते हैं उसको दबा के कर करनी है ये गले की दोनों पट्टियों पर अच्छी तरह से इस्त्री करनी है ये देखें कितनी अच्छी सफाई से स्त्री हुई है अब ये देखें आस्तीन कितनी ज़बरदस्त स्त्री हुई है एक शकन नहीं है इसमें एक लाइन नहीं है अब क्या करना है कमीज़ का जो ये ऊपर पीछे जो कॉलर के पीछे जो सिलाई होती है ना उसको दोनों हाथों से पकड़कर इसको सीधा करना है इस तरह अब इस जगह पर दबा कर करनी करी जो ये देखें कितनी सफाई से ज़बरदस्त इस्त्री हुई है अब मैं कमीज के अगले हिस्से की तरफ इस्त्री करने लगी हूँ तो पहले मैंने हाफ जो हिस्सा था कमीज़ का नीचे से लेकर ऊपर इस्त्री को लेती आई हूँ इस तरह बड़ी ज़बरदस्त तरीके से इस्त्री हो जाती है हाफ हाफ़ करके हाफ़ इस तरह पहले लाए और नीचे से ऊपर इसको दबा के स्त्री करें इस पर अगर पानी आपको कम लगे तो स्प्रे बोतल से इस पर स्प्रे करते रहें क्योंकि इस तरह इस ना पा इसी बहुत अच्छी हो जाती है ये देखिए कितना स्मूथ सीधा बिल्कुल ज़बरदस्त तरीके से स्त्री हो गई है अब ये ऊपर के हिस्से जहाँ पॉकेट होती है जेब होती है उधर से भी इसी तरह इसी इस को दबा कर अच्छी तरह लेते आएँ और ऊपर तक जो कॉलर होता है कॉलर की तरफ इसी तरह लेकर आ नीचे से ऊपर लानी है मैं तो इस तरह कर रही हूँ मेरा तो सर बड़ा ज़बरदस्त आता है मैं ऐसे ही करती होती हूँ ये देख सकते हैं आप कितनी बेहतरीन नीट सफाई से इस्तरी हुई है अब ये कंधे के पास कॉलर के पास इधर से भी अच्छी तरह बिल्कुल सेट करके कपड़े को सफाई के साथ सेट कर लें और इसे दबा के इस इस्तरी करें इस तरह करने से बहुत बेहतरीन रिज़ल्ट आता है जिस तरह मैं तरीका बता रही हूँ इसी करने का ये देखिए आप देख सकते हैं कितनी बेहतरीन सफ़ाई के साथ नीचे से लेकर ऊपर तक ये मैंने सारा हाफ हिस्सा इस्त्री कर लिया है अब राइट साइड का जो हाफ़ हिस्सा रहता है इस्त्री करने का इसके भी दोनों जो नीचे चाक होते हैं उनके दोनों कॉर्नर को अच्छी तरह से मिला कर आपस में और इसकी पॉकेट को भी मैंने अंदर से अच्छी तरह इस्त्री कर लिया था और एक साथ देख के पहले इसको सेट करना होता है कपड़े को अच्छी तरह सेट करके फिर इस पर इस्तरी करनी चाहिए फाइनली ये सारा इस कर लिया है आगे का सीधे की तरफ का हिस्सा मैंने और पीछे की तरफ से भी मैंने इसी तरह इस्तरी की थी ये बैक साइड देख सकते हैं बैक साइड से भी मैंने इसी तरह इस को क़मीज़ को इस्तरी किया था आगे की तरफ और पीछे की तरफ आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त ये इस्तरी कमीज़ हो गई है फ़ाइनली ये तैयार हो गया स्त्री भी हो गई क्लफ भी लग गया और बड़ा ज़बरदस्त इसका क्लफ भी लगा इस्त्री भी बहुत अच्छी हुई है आपको कैसी लगी आप अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में आकर जरूर कीजिएगा एक लाइक जरूर कीजिएगा वीडियो बनाते हुए बहुत मेहनत होती है आपका दिया हुआ एक लाइक हमारी हौसला अफजाई करता है वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें आ, कॉमेंट करें शेयर करें इसी तरह मैंने यह शलवार को भी देखे इसी तरह मैंने इस किया और कितनी ज़बरदस्त तरीके से यह इसरी हुई है वीडियो को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया